मुझसे तो कॉफी गिर गई। अब चुड़ैल मुझे बहुत मारेगी। अरे पापा आप टेंशन मत लो, मैं कुछ करती हूँ। अरे मम्मी उठो जल्दी से, ये देखो आपने क्या कर दिया। बेटा सॉरी गलती से हुआ होगा। पापा काम हो गया। जल्दी से इसे साफ करो, पूरा टेबल साफ हो जाना चाहिए। अरे पापा ये लो पैसे। थैंक यू बेटा। चलो अब मम्मी के पैसे चुरा कर भाग जाती हूँ। अरे मेरे पैसे किसने चुराए? तो अच्छा ये है चोर। पैसे इधर दो और ये लो, मेरे सारे पैसे वापस करो। यार पैसे तो बच्चे लेकर गए, लेकिन मुझे मुसीबत में डाल दिया। चलो चुड़ैल बाल धो रही है, इसके बालों पर फिनाइल डालता हूँ। ये मुझे बहुत परेशान करती है, लेकिन आज मैं बदला लेकर रहूंगा। ये जब टकली हो जाएगी तब मुझे बहुत खुशी मिलेगी। यार इतने टाइम से बाल धो रही हूँ, लेकिन अभी तक फेस निकल रहा है। तो अच्छा ये सब तुम्हारा कारनामा है। चलो अब जल्दी से अपने बाल धो।